वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 5th के लिए इंग्लिश के चैप्टर नंबर 4 को पढ़ाऊंगी। हैंड टू हैंड जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं हिंदी और इंग्लिश में अच्छे से लिखने बता दूंगी, ताकि अलग से कोई और वीडियो क्वेश्चन आंसर के लिए आपको ना देखनी पड़े, आपका थोड़ा भी टाइम वेस्ट ना हो। तो चलो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बुक के पेज नंबर 41 पर चैप्टर नंबर 4 है। चैप्टर का नाम है द वाइस पैरेट। वाइस किसे कहते हैं? बुद्धिमान को। तो चैप्टर का नाम है बुद्धिमान तोता। ये जो कहानी है एक बुद्धिमान तोते की है, जिसे एक व्यापारी यानी कि मर्चेंट अपने पास सोने के पिंजरे में रखता था। इन अ क्वाइट विलेज यानी कि एक शांत गांव में अ रिच मर्चेंट केप्ट अ ब्राइट एंड टॉकेटिव पैरेट इन अ केज ऑफ गोल्ड। एक अमीर व्यापारी अपने पास एक चमकदार और बात करने वाला तोता सोने के पिंजरे में रखता था। देखो, मर्चेंट कहते हैं व्यापारी को, रिच होता है अमीर, कैप्ट यानी कि रखता था, ब्राइट चमकदार, टॉकेटिव बातूनी, केज पिंजरा, अ केज ऑफ गोल्ड यानी कि सोने का पिंजरा। द पैरेट हैड अ शार्प माइंड एंड ऑफन इंटरटेन द मर्चेंट विद स्टोरी एंड सॉन्ग्स। जो तोता था ना, वो बहुत ज़्यादा तेज़ दिमाग वाला था और वो अक्सर एंटरटेन करता था मर्चेंट व्यापारी को कहानियाँ और गाने सुनाकर। हाउएवर, हालांकि डीप इनसाइड, अंदरूनी तौर पर गहराई से, द बर्ड लॉन्ग्ड फॉर द ओपन स्काई एंड ग्रीन ट्रीज। किसके लिए तरसता था? खुले आसमान और हरे पेड़ों के लिए वो अंदर से तरसता था, क्योंकि वो तोता पिंजरे के अंदर नहीं रहना चाहता था। वन डे द मर्चेंट डिसाइडेड टू ट्रेवल। एक दिन मर्चेंट यानी कि व्यापारी ने ट्रेवल करने का डिसाइड किया। फार अवे फॉर बिजनेस, बहुत दूर जाने का डिसाइड किया अपने बिजनेस के लिए। ही थॉट ही वुड डू समथिंग टू प्लीज़ हिज पेट। तो जाने से पहले उसने सोचा कि वो अपने पालतू तोते को खुश करने के लिए क्या कर जाए। ही वॉकड अप टू द केज एंड सेड, वो केज के पास आया और कहा, माई बिलव्ड पैरट, मेरे प्यारे तोते, आई एम अबाउट टू ट्रेवल टू फार ऑफ लैंड। मैं बहुत दूर ट्रेवल पर जा रहा हूँ। फार ऑफ मतलब कि बहुत दूर। What can I bring for you from there? वहाँ से मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आऊँ? Bring means होता है लाना, there यानी कि वहाँ से। तो मर्चेंट ने तोते से क्या कहा कि मैं बहुत दूर यात्रा पर जा रहा हूँ, मैं वहाँ से तुम्हारे लिए क्या लेकर आऊँ, क्योंकि वह अपने तोते को खुश करना चाहता था। द पैरट रिप्लाइड, तोते ने उत्तर दिया, डियर मास्टर, प्यारे मास्टर, यू लुक आफ्टर माई नीड्स सो वेल, यानी कि तुम मेरी सभी ज़रूरतें आप बहुत अच्छे से देखते हो। डेट आई हैव टेस्टेड ऑल दी टेंडर फ्रूट्स एंड चिलीज़, मैं सभी मुलायम जूस वाले फल खाता हूँ और चिलीज़ खाता हूँ। बट आई वॉन्ट, पर मैं चाहता हूँ, टू टेस्ट दी जॉय ऑफ फ्लाइंग इन द स्काई, मैं खुले आसमान के अंदर जाना चाहता हूँ, खुले आसमान का मज़ा चखना चाहता हूँ। इफ़ यू रियली वांट मी टू बी हैप्पी, अगर तुम मुझे सच में खुश देखना चाहते हो, प्लीज़ लेट मी फ्लाई, मुझे उड़ने दो। इनटू द स्काई, तुम मुझे खुले आसमान में उड़ने दो अगर तुम मुझे सच में खुश देखना चाहते हो। द मर्चेंट सेड, फिर मर्चेंट ने कहा, यू आर वेरी डियर टू मी, तुम मेरे लिए बहुत प्यारे हो। आई कैन नॉट बियर टू लेट यू गो अवे, मैं तुम्हारा जाना सहन नहीं कर सकता हूँ। गो अवे का मतलब होता है जाना, बियर मतलब होता है सहन। तो मैं तुम्हारा जाना सहन नहीं कर सकता, तुम मुझे बहुत प्यारे हो। आस्क फॉर एनीथिंग एल्स, तुम किसी और चीज़ के लिए कहो, यानी कि तुम कोई और चीज़ मांगो मुझसे। द बर्ड साई, दुखी आवाज़ में कहता है बर्ड, सिंस यू कैन नॉट लेट मी फ्लाई, चूँकि तुम मुझे उड़ने नहीं दे सकते। व्हेन यू सी माई फ्रेंड्स इन द जंगल, जब तुम मेरे दोस्तों को जंगल में देखो। टेल देम, यानी कि उनको बताना कि डेट आई सेंड देम ग्रीटिंग फ्रॉम माई केज, मैंने अपने पिंजरे से उनके लिए एक ग्रीटिंग भेजा है, सेंड किया है। द मर्चेंट वेंट ऑफ, यानी कि वो चला गया, ऑन हिज ट्रेवल, अपने ट्रेवल पर। वन डे इन अ फॉरेस्ट, एक दिन जंगल में। ही सो अ फ्लाइट ऑफ पैरेट्स, उसने तोतों का एक झुंड देखा। फ्लाइट ऑफ पैरेट्स यानी कि तोतों का झुंड। विद द सेम कलर एज हिज पेट, यानी कि सेम कलर जैसे उसके तोते का था, सेम उसी कलर के तोतों का उसने झुंड देखा।
ही वॉक अप टू द ट्री एंड सेड, वो पेड़ के पास गया और कहा, ओ ब्यूटीफुल पैरट्स, ओ प्यारे तोतो, खूबसूरत तोतो, आई हैव वन ऑफ योर रिलेटिव्स एज अ पेट, आपका एक रिलेटिव मेरे पास पेट के रूप में है, एंड आई केप इट इन अ केज ऑफ गोल्ड, मैंने उसे सोने के पिंजरे में रख रखा है। इट हैज़ सेंड ग्रीटिंग्स फॉर यू ऑल, तुम सबके लिए उसने एक ग्रीटिंग भेजा है। एज द मर्चेंट फिनिश स्पीकिंग, जैसे ही मर्चेंट ने बात करनी बंद की, वन पैरेट ड्रॉप लाइक अ स्टोन फ्रॉम द ट्री, उनमें से एक तोता पत्थर की तरह गिरा पेड़ पर से, फ्रॉम द ट्री, एंड फेल ऑन द ग्राउंड, और वो ग्राउंड के ऊपर आकर गिरा, यानी कि ज़मीन पर आकर गिरा, ड्रॉप हो गया ज़मीन पर पत्थर की तरह, यानी कि वो मैसेज सुनकर गम में आकर नीचे आकर ज़मीन पर गिर गया, उनमें से एक तोता मर्चेंट का मैसेज सुनकर, कुछ इस तरह से जैसे कि इस पिक्चर में दिखाया गया है। फिर आगे है, एक मिनट। द मर्चेंट वॉज डिस्ट्रेस्ड एट दिस, ये सब देखकर मर्चेंट बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस्ड यानी कि बहुत ज़्यादा सैड हो गया। ही हरीड अवे फ्रॉम दियर, और वो जल्दी जल्दी वहाँ से चला गया, दियर यानी कि वहाँ से। ऑन रिटर्निंग होम, घर आते समय, ही वेंट अप टू हिज पेरेट्स केज एंड डिस्क्राइब ऑल द वंडर्स, जब वो घर आ गया तब वो अपने तोते के पिंजरे के पास गया और वो सभी चीज़ों का वर्णन किया, है ना, हैरानी करने वाली चीज़ें, और ब्यूटी ही हैड सीन ऑन हिज जर्नी, जो उसने अपनी जर्नी पर देखी, सीन यानी कि देखी, एंड हाउ अ फ्लाइट ऑफ पैरट्स, एक तोतों का झुंड, हैड कम टू द फॉरेस्ट ही वॉज विजिटिंग, जब वो फॉरेस्ट के अंदर गया था तो किस तरीके से वहाँ पर एक तोतों का झुंड घूम रहा था। ही देन टोल्ड हिज पेट अबाउट द मैसेज, उसने तब बताया अपने पालतू को संदेश के बारे में। हैड कन्वे एंड विद ग्रेट सोरो, यानी कि बहुत ज़्यादा दुख के साथ उसने डिस्क्राइब किया। हाउ वन बर्ड, कैसे एक तोता बहुत ज़्यादा शौक हो गया था, हैड बिन सो शॉक एंड डेट इट फेल टू द ग्राउंड, और वो किस तरह ग्राउंड पर आकर गिर गया था। एज सुन एज फिनिश टॉकिंग, जैसे ही बातचीत उसने ख़त्म की, हिज ऑन पेट, उसका अपना पेट पैरेट फेल फ्रॉम द पर्च टू द फ्लोर ऑफ द केज, तो वो तोता भी, उसका जो पेट था, मर्चेंट की बात सुनकर पर्च से नीचे गिर गया था। पर्च कहते हैं पिंजरे के अंदर जो रोड लगी होती है ना, जिस पर तोता बैठा होता है, उसे पर्च कहते हैं। तो उस पर से तोता मर्चेंट की बात सुनते ही फ़ौरन नीचे गिर गया फर्श पर, फ्लोर पर। द मर्चेंट कुड नॉट अंडरस्टैंड हाउ हिज बिलव्ड पेट डेड सो सडनली, जो मर्चेंट था वो समझ नहीं पाया कि कैसे उसका प्यारा तोता एकदम अचानक से मर गया। ही रीच इनटू द केज, वो पिंजरे तक पहुंचा और जेंटली, धीरे से, जेंटली टुक द स्टिल वार्म बॉडी ऑफ द बर्ड एंड प्लेस इट ऑन द विंडो सिल, तो उसने बिल्कुल आराम से तोते की जो गर्म बॉडी थी उसे उठाकर कहाँ पर रख दिया, विंडो सील पर, यानी कि जो खिड़की के आगे छोटी सी जगह होती है ना, किनारे सी, उस जगह पर जाकर उसने तोते को रख दिया मरा हुआ समझकर। एज सुन एज ही स्टेप बैक, जैसे ही उसने वापस कदम रखा, द बर्ड स्टायर्ड, यानी कि बर्ड ने हिलना डुलना शुरू किया, एंड स्ट्रेच इट्स ब्यूटीफुल ग्रीन विंग्स एंड फ्लू अवे, और उसने अपने ब्यूटीफुल हरे हरे विंग्स को, पंखों को स्ट्रेच किया, खींचा, और वो उड़ गया खुले आसमान के अंदर, इनटू द ओपन स्काई, और सेइंग, ये कहते हुए, माय फ्रेंड शो मी हाउ आई कुड एस्केप, यानी कि मेरे दोस्तों ने मुझे दिखाया है कि मैं किस तरीके से बच सकता हूँ। नाउ आई कैन फ्लाई इन द स्काई, अब मैं आसमान के अंदर उड़ सकता हूँ, और वो मर्चेंट को अलविदा कहता हुआ उड़ जाता है, गुड बाय कह देता है। इस तरह से, क्योंकि उसके जो दोस्त थे उन्होंने उसे संदेश दिया था कि वो किस तरीके से अपने आप को एस्केप कर सकता है, बचा सकता है। देखो मर्चेंट कहते हैं, अब देखो न्यू वर्ड्स आ गए। मर्चेंट होता है व्यापारी, टेंडर कहते हैं मुलायम, डिस्ट्रेस्ड यानी कि दुखी, पर्च कहते हैं पिंजरे की डंडी को, विंडो सिल कहते हैं चौखट को, खिड़की की चौखट को, साई कहते हैं दुखी मन से बोला, है ना, गहरी सांस लेकर दुखी मन से बोलना। अब इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर हैं। पहला क्वेश्चन है कि वाई डिड द मर्चेंट कीप द पैरेट इन अ केज ऑफ गोल्ड, मर्चेंट क्यों अपने पैरेट को, तोते को सोने के पिंजरे में रखता था।
हिंदी में भी लिखा है कि व्यापारी ने तोते को सोने के पिंजरे में क्यों रखा। आंसर लिखोगे, द मर्चेंट kept द पैरेट इन अ कोल्ड केज बिकॉज मर्चेंट ने पैरेट को सोने के पिंजरे में रखा क्योंकि ही लव्ड इट वेरी मच, वे उसको बहुत प्यार करता था, एंड वॉन्टेड टू कीप इट सेफली, और वो उसे सुरक्षित रखना चाहता था, इसलिए उसने सोने के पिंजरे में रखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट मेड द पैरट अ फेवरेट पेट ऑफ द मर्चेंट। तोते में ऐसी क्या क्वालिटी थी जो कि वो व्यापारी का पसंदीदा पालतू बन गया, है ना। व्हाट मेड द पैरट अ फेवरेट पेट ऑफ द मर्चेंट, यानी कि तोता मर्चेंट का कैसे पालतू प्रिय पसंदीदा बना। सेकेंड आंसर लिखोगे, द पैरट वॉज क्लेवर, पैरट जो था वो चतुर था, एंड कुड टॉक, बात भी कर सकता था, डेट मेड इट द मर्चेंट्स फेवरेट पेट, इस तरह से वो मर्चेंट का फेवरेट पेट बना क्योंकि वो बोल सकता था और वो बहुत चतुर था, चालाक था। थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट मैसेज डिड द पैरट आस्क द मर्चेंट टू कन्वे टू इट्स फ्रेंड, कन्वे यानी कि बताना, तोते ने व्यापारी को दोस्तों के लिए क्या संदेश भेजा, क्या संदेश बताया। तो आंसर होगा, द पैरट आस्क्ड द मर्चेंट टू टेल इट्स फ्रेंड, तोते ने मर्चेंट से अपने दोस्तों को बताने के लिए कहा कि डेट इट मिस्ड देम, वे उनको याद करता है, एंड वांटेड टू बी फ्री लाइक देम, और वे उनकी तरह आज़ाद होना चाहता है। फोर्थ क्वेश्चन है, व्हाट हैपेंड आफ्टर द मर्चेंट गेव द मैसेज टू द पेरेंट्स, जब व्यापारी ने तोतों को संदेश दिया तो क्या हुआ। तो आंसर होगा, वन ऑफ द पैरट फेल टू द ग्राउंड, उनमें से एक तोता ग्राउंड पर गिर गया, ज़मीन पर, एंड लुक लाइक इट वॉज डेड, और इस तरह दिख रहा था जैसे कि वो मर गया हो, आफ्टर हियरिंग द मैसेज को सुनने के बाद। पांचवा क्वेश्चन है, हाउ डिड द पैरट एस्केप फ्रॉम द केज, तोता पिंजरे से कैसे बचा, एस्केप यानी कि बचना। आप लिखोगे कि द पैरट कॉपी व्हाट इट्स फ्रेंड डिड, तोते ने उसी तरह से नकल की जैसे उसके दोस्त ने की। इट एक्टेड लाइक इट वॉज डेड, उसने इस तरह से एक्ट किया जैसे कि वे मर गया हो। सो द मर्चेंट ओपन द केज, तो मर्चेंट ने केज को खोल दिया, एंड थ्रो इट आउट, और उसे बाहर फेंक दिया। देन इट फ्लू अवे हैप्पीली, तब वे खुशी खुशी उड़ गया। थिंक एंड डिस्कस, इफ़ यू वर द मर्चेंट, अगर आप मर्चेंट होते, हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड, आप कैसा रिस्पॉन्ड करते टू द पैरट रिक्वेस्ट फॉर फ्रीडम, अगर तोता आपसे फ्रीडम की आज़ादी की मांग करता तो आप क्या रिस्पॉन्ड करते। तो आंसर लिखेंगे, आई वुड अंडरस्टैंड द पैरट्स फीलिंग, है ना, हम पैरट्स की फीलिंग को अंडरस्टैंड करते, एंड सेट इट फ्री बिकॉज ऑल लिविंग थिंग्स लाइक टू लिव फ्रीली, और हम उसको आज़ाद कर देते क्योंकि हर जानदार चीज़ को आज़ाद रहने का, आज़ाद जीने का हक है, आज़ाद जीना वो पसंद करते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन है, कैन यू थिंक ऑफ अ रियल लाइफ सिचुएशन, क्या आप रियल लाइफ सिचुएशन में सोच सकते हैं कि वेयर यानी कि जहाँ इंटेलिजेंस ज़्यादा यूज़फुल है ताकत की तुलना के अंदर, यानी कि आप वास्तविकता में ये कह सकते हैं कि बुद्धि यानी कि हमारा दिमाग ताकत से अधिक बलवान है, यानी कि शरीर से दिमाग ज़्यादा बलवान होता है। तो आप आंसर लिखोगे, येस, फॉर एग्जाम्पल सॉल्विंग अ ट्रिकी पजल और विनिंग अ क्विज नीड्स इंटेलिजेंस नॉट स्ट्रेंथ, यानी कि हमें पज़ल को सॉल्व करने के लिए दिमाग की इंटेलिजेंस की ज़रूरत होती है, ना कि ताकत की। तो ये बिल्कुल ठीक सिचुएशन है कि बुद्धि ताकत से ज़्यादा अधिक इम्पोर्टेंस रखती है। थर्ड क्वेश्चन है कि विच पार्ट फ्रॉम द चैप्टर वॉज एक्चुअली वाइज अकॉर्डिंग टू यू, आपके अनुसार इस पार्ट में कौन सा तोता ज़्यादा बुद्धिमान था। गिव रीज़न फॉर योर आंसर, आपको अपने आंसर का रीज़न भी देना है। तो आप लिखोगे, अकॉर्डिंग टू मी, मेरे अनुसार द केज पैरट वॉज वाइज, है ना, मेरे हिसाब से, मेरे अनुसार जो पिंजरे के अंदर तोता था वो ज़्यादा वाइज था क्योंकि इट यूज़ इट्स ब्रेन, उसने अपना दिमाग यूज़ किया बचने के लिए, टू स्केप बाय प्रिटेंडिंग टू द डेड,
उसने मरने का अभिनय करके भागने, है ना, भागने में वो कामयाब रहा। तो आप लिखोगे अकॉर्डिंग टू मी द केज पैरेट वॉज वाइज बिकॉज इट यूज इट्स ब्रेन टू स्केप बाय प्रिटेंडिंग टू बी डेड। मरने का नाटक करके उसने अपने आप को बचा लिया। पेज नंबर 46 पर आएंगे। लेटर्स लर्न फिलअप्स हैं। फिलअप्स के लिए यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, पहले इनके मीनिंग जान लो। स्टैंड अप राइट का मतलब है सीधे खड़ा होना। ऑल ओवर यानी कि सब कुछ। लुक आफ्टर देखभाल करना। स्टेप्ड यानी कि बाहर जाना। स्टेप आउट बाहर जाना। वेंट अवे चले जाना। कम अक्रॉस पास आना। अबाउट टू उसके बारे में। वन विंटर मॉर्निंग एज आई डैश ऑफ माई होम। स्टेप आउट यानी कि सीधे खड़ा रहना। एक सर्दियों की सुबह मैं अपने घर में सीधा खड़ा था। आई सो डैट द स्नो वॉज डैश द प्लेस यानी कि सब जगह, है ना, ऑल ओवर द प्लेस। मैंने देखा कि बर्फ़ हर जगह पर थी। वाइल वॉकिंग अप हिल टूवर्ड्स माई शॉप। अप हिल पर वॉकिंग करने के दौरान मैं अपनी शॉप पर जा रहा था। आई कम अक्रॉस अ स्मॉल पपी। कम अक्रॉस यानी कि पास आना। मेरे पास एक स्मॉल पपी आया। इट्स लेग वॉज इंजर्ड एंड इट वॉज कोलैप्स। और वो बेहोश होने वाला था। अबाउट टू का मतलब होता है ना, कि वो जो पपी था इंजर्ड था और वो इट वॉज अबाउट टू कोलैप्स बेहोश होने वाला था। बीइंग इन पेन पेन के अंदर। इट वॉज अनेबल टू स्टैंड अप स्ट्रेट, है ना, सीधे खड़े नहीं हो पा रहा था। अनेबल था, अयोग्य था सीधे खड़े होने में। स्टैंड अप राइट। सो आई डिसाइडेड टू टेक इट होम। तो मैंने उसे घर ले जाने का डिसाइड किया। एंड लुक आफ्टर यानी कि उसकी देखभाल की। विद गुड केयर के साथ। ऑल इट्स पेन डैश यानी कि वेंट अवे चला गया, उसका सारा दर्द चला गया। वेंट अवे मतलब होता है चले जाना। नेक्स्ट भी फिलअप्स हैं, यहाँ पर देखो। कंप्लीट द सेंटेंसेस। द फर्स्ट वन हैज़ बीन डन फॉर यू। पहला आपके लिए कर दिया गया है। अ फ्लाइट ऑफ पैरट केम टू द फॉरेस्ट। तोतों का झुंड जंगल के अंदर आया। इसी तरीके से शीप के झुंड को फ्लॉक कहते हैं। वॉल्स के झुंड को पैक कहते हैं। फ्लावर्स के ढेर को, जो फ्लावर्स होते हैं एक साथ, उसको बुके कहते हैं। बी का जो झुंड होता है उसे स्वार्म कहते हैं। आंट्स के झुंड को आर्मी कहते हैं। और चाबियों के गुच्छे को बंच कहते हैं। याद रखोगे, आंट के झुंड को आर्मी, बी के झुंड को स्वार्म, फ्लावर के गुच्छे को बुके। वॉल्व्स किसे कहते हैं? वॉल्व्स कहते हैं लकड़बग्घों को। तो वॉल्व्स के झुंड को पैक कहते हैं। तो इसी तरीके से आपको ये सभी फिलअप्स अच्छे से याद कर लेनी है कि कौन से जानवर के झुंड को किस नाम से पुकारा जाता है। अब देखो, ध्यान से देखेंगे। आई हैव कम फ्रॉम जालंधर यानी कि मैं जालंधर से आया। द अंडरलाइन पार्ट टेल अस डेट द एक्शन ऑफ कमिंग फ्रॉम जालंधर। हैव कम यानी कि आना, जो अंडरलाइन पार्ट है वो किसके बारे में बता रहा है? जालंधर से आने के बारे में। टुक प्लेस सम टाइम इन द रिसेंट पास्ट यानी कि ये जो काम है अभी हाल ही में हुआ है ना। आई हैव कम फ्रॉम जालंधर यानी कि मैं अभी हाल ही में जालंधर से आया हूँ। रितु हैज़ रीड ऑल द पोएम्स रिटन बाय सरोजनी नायडू। तो ये काम पास्ट में हुआ है यानी कि सरोजनी नायडू के द्वारा लिखी गई सभी पोएम रितु ने पढ़ ली हैं। द अंडरलाइन पार्ट टेल अस अबाउट एन एक्सपीरियंस ऑफ रीडिंग यानी कि अंडरलाइन जो पार्ट है रीडिंग है, रीड वर्ड जो है वो किसके बारे में बता रहा है? एक्सपीरियंस ऑफ रीडिंग के बारे में। डेट टुक प्लेस इन द पास्ट और ये काम पास्ट में किया गया है बट इज़ स्टिल रिलेवेंट इन द प्रेजेंट, मगर ये प्रेजेंट से जुड़ा हुआ है क्योंकि सरोजनी नायडू ने पहले लिखा था मगर आज इसको किसने पढ़ा है? रीटा ने पढ़ा है। तो द अबव सेंटेंस हैव यूज्ड प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। ये क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है यानी कि इसके अंदर पास्ट और प्रेजेंट दोनों ही काम हो रहे हैं यानी कि पास्ट की बात के बारे में, जो भी पास्ट में हुआ है उसके बारे में बात की जा रही है।
तो इसका रूल क्या होता है, इसके लिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, सब्जेक्ट के साथ हैज़ हैव लगाते हैं, फिर वर्ब लगाते हैं और लास्ट के अंदर ऑब्जेक्ट लगाते हैं। अब देखो हैज़ और हैव कहाँ पर लगता है, जिस जगह भी ही शी इट और सिंगुलर चीज़ें होती हैं उसमें हैज़ लगता है। हैव कहाँ पर लगता है, आई वी यू दे और प्लूरल के साथ लगता है। जहाँ पर भी प्लूरल होगा उस जगह पर हम हैव लगाएंगे और जहाँ पर भी सिंगुलर होगा ही शी इट होगा वहाँ पर हम हैज़ लगाएंगे। जैसे कि देखो आई डैश, यहाँ पर विजिट है दिल्ली मैनी टाइम्स, इट इज़ अ सिटी विथ मैनी हिस्टोरिकल सिटीज़, हिस्टोरिकल साइट्स। तो मैंने आई के साथ हमेशा क्या लगेगा, हैव लगेगा। तो आई हैव विजिटेड, पास्ट विजिट को पास्ट फॉर्म में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा आई हैव विजिटेड। मैंने बहुत सारी बार है ना दिल्ली के अंदर विज़िट किया है और इसमें बहुत सारे हिस्टोरिकल साइट्स हैं। अब देखो नेक्स्ट है माई फ्रेंड ओशांगला इज़ एन आर्टिस्ट, मेरी दोस्त ओशांगला एक आर्टिस्ट है। शी डैश पिक्चर्स ऑफ 10 मॉन्यूमेंट्स। अब देखो ड्रॉ का पास्ट फॉर्म क्या होगी, ड्रॉन, और जहाँ पर भी ही शी होगा वहाँ पर हैज़ लगेगा। मिस्टर जॉन डैश बाय अ न्यू कार, तो मिस्टर जॉन क्या है ना, ही शी इट के अंदर ही आएगा तो हैज़, बाय का हो जाएगा पास्ट बाउट। अब इसी तरीके से आई के साथ हमेशा हैव लगेगा, कंप्लीट का पास्ट फॉर्म होगा कंप्लीटेड, है ना। आई हैव कंप्लीटेड माई होमवर्क एंड माई ब्रदर हैज़, है ना, माई ब्रदर हैज़, ब्रदर क्या है सिंगुलर फॉर्म है तो यहाँ पर आ जाएगा हैज़ रिवाइज्ड, रिवाइज का पास्ट फॉर्म डी लगकर रिवाइज्ड हो जाएगा। रिवाइज्ड फॉर हिज टेस्ट, पास्ट फॉर्म में ज़्यादातर डी लग जाता है। दे, है ना, आई वी यू दे के साथ हमेशा हैव लगता है, राइट का हो जाएगा रिटर्न पास्ट फॉर्म। लेटर टू देयर फ्रेंड्स, दे हैव रिटर्न, यानी कि वे अपने दोस्तों को लेटर लिखते थे। अब आगे है योर टीचर विल रीड द पैराग्राफ, ये पैराग्राफ आपके टीचर आपके लिए पढ़ेंगे। बर्ड्स आर ब्यूटीफुल क्रिएचर, पर बर्ड्स जो हैं बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल जीव हैं। विथ फेदर्स एंड विंग्स, इसके पंख और पर होते हैं। ड्यू टू वेरियस रीज़न, बहुत सारे कारणों की वजह से बर्ड की बहुत सारी प्रजातियां यानी कि स्पीशीज़ ख़तरे में आ गई हैं। ऑफ बर्ड्स हैव बिकम एंडेंजर्ड, टू प्रोटेक्ट दिस बर्ड एंड दियर स्पीशीज़, इन पक्षियों को और इनकी प्रजातियों को बचाने के लिए बर्ड सेंचुरीज़ हैव बीन बिल्ट, बर्ड सेंचुरीज़ बिल्ट की गई हैं पक्षियों की प्रजातियों को बचाने के लिए। देयर आर मोर देन 70 बर्ड सेंचुरीज़, 70 से ज़्यादा बर्ड सेंचुरीज़ हिंदुस्तान के अंदर हैं। द वेदनथंगल बर्ड सेंचुरी लोकेटेड इन तमिलनाडु इज़ द ओल्डेस्ट बर्ड सेंचुरी इन इंडिया। वेदांथंगल बर्ड सेंचुरी जो कि तमिलनाडु में है वो सबसे ज़्यादा पुरानी बर्ड सेंचुरी है इंडिया के अंदर। द भारतपुर बर्ड सेंचुरी लोकेटेड इन राजस्थान, भारतपुर बर्ड सेंचुरी राजस्थान के अंदर लोकेटेड है। इज़ द लार्जेस्ट बर्ड सेंचुरी इन आवर कंट्री, और ये हमारी कंट्री की सबसे बड़ी बर्ड सेंचुरी है। यानी कि जैसे बच्चों चिड़ियाघर के अंदर बहुत सारे जानवर रखे जाते हैं ना, बर्ड सेंचुरी में खाली पक्षी रखे जाते हैं ताकि इनकी प्रजातियों की स्पीशीज़ की हिफाजत की जा सके। अब आस्क फैक्चुअल क्वेश्चन बेस्ड ऑन अवर पैराग्राफ, अब इस पैराग्राफ के ऊपर आपको कोई एक क्वेश्चन बनाना है। हाउ मैनी बर्ड सेंचुरी इन इंडिया, इंडिया के अंदर कितनी बर्ड सेंचुरीज़ हैं, तो देयर आर 70 बर्ड सेंचुरीज़ इन इंडिया। लिसन एंड रिपीट, टेल टॉयल, बेल बॉयल, एल ऑयल, फेल फॉयल, कैन कॉइन, सेल सॉइल। यहाँ पर देखो आपको है ना पढ़वाया गया है कि ए का और ओ का प्रोनाउंसिएशन किस तरीके से किया जाता है। लुक एट द पिक्चर बिलो, यहाँ पर नीचे पिक्चर के अंदर देखो दो बर्ड्स हैं। देयर आर 2 बर्ड्स, यहाँ 2 बर्ड्स हैं। विच बर्ड वुड यू वांट टू बी एंड वाई, दोनों में से आप कौन सा पक्षी बनना चाहोगे, पिंजरे के अंदर वाला या बाहर वाला। तो हम बाहर वाला बनना चाहेंगे बिकॉज एवरी वन लाइक फ्रीडम। आई वॉन्ट टू, यहाँ पर लिख देना आई want to become a outside parrot, फिर आगे लिखोगे because everyone like freedom, इस तरह से।
पेज नंबर 50 पर आओगे। लेट अस राइट इन द स्टोरी में यू रीड हाउ द पैरेट ट्रिक द मर्चेंट इनटू द रिलीजिंग इट, बट द स्टोरी डज नॉट एंड हियर, यूज़ योर इमेजिनेशन टू कंप्लीट द पैरेट्स स्टोरी। देखो यहाँ पर क्या कहा है कि कहानी के अंदर जो तोता है वो किस तरीके से मर्चेंट को, है ना, मर्चेंट से ट्रिक अपनाकर अपने आप को रिलीज़ कर लेता है ना, और फिर वो आज़ाद हो जाता है। अब आगे की जो स्टोरी है वो लिखनी है। आफ्टर स्केपिंग यानी कि अपने आप को बचाने के बाद गोल्डन केज से, द पैरेट डिसाइडेड टू फ्लाई अवे, अब वो उड़ने की, है ना, डिसाइड करता है। इनटू द डीप ब्लू स्काई, गहरे नीले आकाश में। इट फ्लू ओवर ट्रीज, वो पेड़ों के ऊपर, खेतों के ऊपर उड़ता है। द पैरेट वॉज हैप्पी, वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। आफ्टर फ्लाइंग फॉर अ लॉन्ग टाइम, बहुत लंबे समय उड़ने के बाद। इट फाउंड अ बिग ग्रीन फॉरेस्ट, वो एक बहुत हरा भरा ग्रीन फॉरेस्ट ढूंढता है जो कि फुल ऑफ ट्रीज़ होता है, पेड़ों से भरा होता है। एंड इट लिव्स हैप्पीली इन अ फॉरेस्ट, और वो उस फॉरेस्ट के अंदर खुशी खुशी रहने लगता है। तो आप इस तरह से आगे की स्टोरी बनाकर लिख दोगे इसकी। अब यहाँ पर देखो बच्चों, कुछ बर्ड्स फीडर हैं। इस तरह से देखो, बोतल को कट करके बनाया गया है, बाउल को कट करके, यहाँ पर भी बोतल को कट करके बनाया गया है। अब देखो यहाँ पर कुछ बर्ड फीडर, है ना, आइसक्रीम से बनाए गए हैं, कोकोनट शेल से, वुड से बनाए गए हैं, कप और सॉसर से बनाया गया है, क्ले पॉट से बनाया गया है, और ये देखो पैकेट जूस वाले पैकेट से भी इस तरीके से बनाया गया है। आप भी इस तरीके से किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करके बर्ड फीडर अपने लिए तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखो कुछ पैरेट्स की पिक्चर हैं। स्पैरो, मस्को, पैरेट, क्रो है, सीगल है, ऑस्ट्रिच, पीजन, फ्लामिंगो, लास्ट में टेलर बर्ड और वेबर बर्ड है। तो कहा गया है कि इनमें से चूज़ एनी टू ऑफ द अबव, इन ऊपर से कोई भी दो बर्ड चूज़ करके उसके बारे के अंदर दो कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट लिखने हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है टेलर बर्ड के बारे में और पिजन के बारे में। देखो टेलर बर्ड, इट स्टिचेस लीव्स टुगेदर टू मेक इट्स नेस्ट यूजिंग थ्रेड एंड फाइबर्स, ये अपने घोंसले को एक साथ जोड़ने के लिए क्या करती है, थ्रेड्स का और फाइबर्स का यूज़ करती है। इट इज़ अ स्मॉल ग्रीन बर्ड विद अ लाउड एंड स्वीट चर्पिंग वॉइस, इसकी बहुत ज़्यादा टेलर बर्ड की जो आवाज़ है स्वीट और चर्पिंग होती है। पिजन वर वंस यूज टू कैरी मैसेजेस ड्यूरिंग वॉर, पिजन जंगों के दौरान मैसेज लाने ले जाने का काम करते थे। दे आर स्मार्ट बर्ड्स डेट कैन फाइंड देयर वे होम फ्रॉम वेरी फार अवे, चाहे ये कितनी भी दूर हो, ये अपने घर का रास्ता कभी नहीं भूलते हैं। तो यहाँ पर मैंने पिजन्स के बारे में कुछ फैक्ट्स लिखे हैं और टेलर बर्ड के बारे में लिखे हैं। सेल्फ असेसमेंट है। आई कैन रिसाइट द पोएम विद गेस्चर, तो मैं इस पोएम को किस तरीके से पढ़ सकता हूँ। आई रिपीटिंग आफ्टर माई टीचर, मेरे टीचर के रिपीट करने के बाद मैं पढ़ सकता हूँ। आपकी मर्ज़ी हो तो आप खुद भी पढ़ सकते हो, माई सेल्फ पर भी लगा सकते हो। आई कैन अंडरस्टैंड द न्यू वर्ड्स आफ्टर लिसनिंग टू माई टीचर एक्सप्लेनेशन, न्यू वर्ड्स टीचर के एक्सप्लेनेशन के बाद मुझे समझ आते हैं। आई कैन आंसर द क्वेश्चन इन इंग्लिश इन मदर टंग, इन इंग्लिश विद अ फ्यू वर्ड्स ऑफ माई मदर टंग, तो मैं इंग्लिश और अपनी मदर टंग के कुछ वर्ड्स का इस्तेमाल करके आंसर दे सकता हूँ। फोर्थ है आई कैन राइट पैराग्राफ आर फॉलोइंग माई टीचर्स इंस्ट्रक्शन, टीचर्स के इंस्ट्रक्शंस का यूज़ करके मैं एक पैराग्राफ भी लिख सकता हूँ। आई वॉज एबल टू डू ऑल द एक्टिविटीज़ बाई माई सेल्फ विद द हेल्प ऑफ माई टीचर, विद द हेल्प ऑफ माई क्लास मेम्बर, विद द हेल्प ऑफ माई फैमिली मेम्बर्स, तो फैमिली मेम्बर्स की हेल्प से मैं इस चैप्टर की सारी एक्टिविटीज़ कर सकता हूँ। आप चाहो तो इन चारों में से कोई भी किसी भी ऑप्शन पे आंसर टिक लगा सकते हो।